हम बात कर रहे हैं राजस्थान के पश्चिमी भाग की मुख्य नदी लूनी की, जिसको लवणवती भी कहा जाता है। ये नदी जब दक्षिण पश्चिमी राजस्थान में पहुंचती है और अपना सारा पानी वहाँ पे खाली करती है, तो वहाँ का नज़ारा किस तरह का होता है, आइए देखते हैं कुछ झलकियों में।